कंधों में से कट कट की आवाज़ आना, जिसे हम क्लिकिंग साउंड भी कहते हैं, इसके होने के 3 कारण हो सकते हैं। पहला कारण हो सकता है कहीं ना कहीं आपके जॉइंट्स में, आपकी बॉडी में विटामिन की कमी हो रही है। कई बार लुब्रिकेंट्स कम हो जाते हैं, चिकनाहट कम हो जाती है, जिसके कारण हड्डी से हड्डी टकराती है और एक पर्टिकुलर एंगल पे आपको टकराने के कारण क्लिकिंग साउंड आता है। दूसरा कारण हो सकता है कहीं ना कहीं आप अपने कंधे का ओवर यूज़ कर रहे हैं। कई बार जब हम ज़रूरत से ज़्यादा काम करते हैं, ओवर यूज़ के चलते आपके मसल्स और लिगामेंट लूज हो जाते हैं, जिसके कारण आपकी हड्डी टकराती है और आपको साउंड प्रोड्यूस होता है। कई बार आपके शोल्डर जॉइंट में मसल्स में टीयर या लिगामेंट में टीयर भी होता है, जिसके कारण भी आपको क्लिकिंग साउंड के साथ दर्द होता है। इस कटकट की आवाज़ को ठीक करने के लिए आप इन एक्सरसाइज को कर सकते हैं। इसमें पहली एक्सरसाइज में आपको अपने दोनों हाथों को इस तरीके से इंटरलॉक करना है। आप इस हाथ से इस हाथ को इस तरीके से ग्रिप कर लेंगे और अब आपको दोनों साइड से खींचना है, अपने हाथों को दूर करने की कोशिश करना है। आपको अपने कंधे में एक कॉन्ट्रैक्शन, एक वाइब्रेशन सा फील होगा। 5 से 10 सेकंड इसे रोक के रखेंगे और फिर रिलैक्स। इस एक्सरसाइज से आपके शोल्डर के मसल्स की आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज होगी, जिससे आपके मसल्स और लिगामेंट को टाइट करने में आपको हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट एक्सरसाइज में आपको इस तरीके से पिलो लेना है। अगर आपका पिलो पतला है तो आप इस तरीके से फोल्ड भी कर लें। जिस साइड आपको क्लिकिंग साउंड आता है उस साइड वाले एक्जिला में इस तरीके से इसे फिक्स करना है और अब आपको अपने हाथ से, शोल्डर से इस पिलो को दबाने की कोशिश करना है। इसे दबाते हुए 5 से 10 सेकंड रोक के रखेंगे और फिर ढीला छोड़ेंगे। फिर से इसे दबाना है, 5 से 10 सेकंड के लिए रोक के रखेंगे और फिर ढीला छोड़ेंगे। इसे भी आपको कम से कम 10 बार रिपीट करना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज में अब आप अपने दोनों हाथों को इस तरीके से बॉडी से चिपका लेंगे और अब आपको अपने दोनों हाथों को इस तरीके से बाहर की तरफ खोलने की कोशिश करना है। जितना हो सके आप अपनी कोहनी को बॉडी से चिपका के रखेंगे और जितना हो सके आप अपने हाथों को बाहर करने की कोशिश करेंगे। इस तरीके से आपको 10 से 15 बार स्ट्रेच करते हुए होल्ड करना है। इस एक्सरसाइज से भी आपको अपने कंधे में काफ़ी अच्छा कॉन्ट्रैक्शन फील होगा। 5 से 10 सेकंड तक इसे रोकेंगे और फिर ढीला छोड़ेंगे। इस एक्सरसाइज को भी आपको 10 बार रिपीट करना है। अगली एक्सरसाइज में आप इस तरीके से थेराबैंड, दुपट्टा या टॉवेल भी ले लें। इसे आपको अपने हाथों में पीछे इस तरीके से ग्रिप करना है, आप देख सकते हैं इस तरीके से। और अब आपको अपने दोनों हाथों को पीछे की तरफ इस तरीके से जितना हो सके ऊपर ले जाना है। 5 सेकंड 10 सेकंड इसे रोकना है और फिर ढीला छोड़ेंगे। अगेन इसको इस तरीके से पीछे की तरफ लेकर जाएंगे, 5 से 10 सेकंड रोकेंगे और फिर ढीला छोड़ेंगे। इस एक्सरसाइज को भी आपको कम से कम 10 बार रिपीट करना है इस तरीके से। इन सभी एक्सरसाइज को करने के पहले जो मैंने 3 कारण बताए हैं कंधे में कटकट की आवाज़ आने का, उन्हें ज़रूर जांच लें। अगर आपको किसी प्रकार की बॉडी में डेफिशिएंसी हो, जैसे कैल्शियम, विटामिन डी या B12, तो उसे भी आप फुलफिल करें। साथ में आप रेगुलर एक्सरसाइज को दिनचर्या में शामिल करें। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।